नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्यम पाटकर और आप देख रहे हो टेक्निकल सत्यम यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपके ईयरफोन का एक साइड अगर वॉल्यूम ज़्यादा है और एक साइड अगर वॉल्यूम कम है तो इसका सॉल्यूशन क्या है। बहुत ही छोटा सा सॉल्यूशन है और दोस्तों इसके चक्कर में बहुत लोग अपना ईयरफोन को काट देते हैं। रिपेयरिंग के चक्कर में उसको रिपेयरिंग करते करते उसको काट देते हैं, उसको तोड़ देते हैं, मतलब बहुत कुछ, मतलब उसको ठीक करने के चक्कर में वो पूरे ईयरफोन को ही मार डालते हैं, मतलब उसका राम नाम सत्य हो जाता है। लेकिन दोस्तों इसका बहुत ही सिंपल सा सॉल्यूशन है और बहुत ही छोटा कारण है एक साइड वॉल्यूम ज़्यादा और एक साइड वॉल्यूम कम आने का। दोस्तों क्या है उसका सॉल्यूशन, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप ये वीडियो पूरा देखते रहिए। अगर आपको ये सॉल्यूशन अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसका सॉल्यूशन आखिर है क्या। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह है हमारा ईयरफोन और इसमें भी यही प्रॉब्लम है कि इसमें इस साइड ज़्यादा आ रहा है और इस साइड कम आ रहा है। तो हम इसका सॉल्यूशन आपको बताते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा सॉल्यूशन है, आपको हंसी भी आ सकती है इसका सॉल्यूशन और कारण जान के। इसका कारण क्या है कि हम इसको डेली गाना सुनने के लिए, वीडियोस देखने के लिए हम अपने ईयर पे ऐसे लगाते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि हमारे कान पर होता है गंदगी। अब आप समझ सकते हैं मैं क्या बात कर रहा हूँ, ठीक है। हम उसको साफ़ नहीं करते तो हमारे कान में गंदगी जम जाती है और हम इस बेचारे को डेली हमारे कान में लगाते हैं और सारी हमारे जो कान की गंदगी है वो इसके अंदर चले जाती है। तो दोस्तों इस कारण जो है एक साइड वॉल्यूम कम हो जाता है और एक साइड ज़्यादा आता है। तो यही है इसका कारण कि हमारे जो कान की गंदगी है वो हमारे ईयरफोन के अंदर चले जाती है और जहाँ से वो वॉइस आती है वहाँ पर जो कान की जो गंदगी है वहाँ पर जम जाती है। इस कारण एक साइड पर कम आता है और एक साइड पर ज़्यादा आता है। तो इसका सॉल्यूशन बिल्कुल सिंपल सा है, आप भी समझ गए होंगे कि आप इसको ऐसे निकालिए, ठीक है, और उसके बाद कोई भी सुई ले लीजिए या फिर जो अगरबत्ती की काड़ी होती है उसको ले लीजिए और उसको ऐसे ऐसे साफ कीजिए इसके अंदर को, ठीक है। बस दोस्तों बिल्कुल सिंपल सा है, बस यहाँ पर आप देख सकते हो निकल रही है। अच्छी यार, तो बस इतना सिंपल सा है। आप इसको साफ करके इसको ऐसे लगा दीजिए। देख लीजिए दोस्तों बिल्कुल सिंपल सा है। बस आपको इसमें जो गंदगी चली गई है हमारे कान की, उसको आपको साफ़ कर देना है कोई भी पतली चीज़ से। ये मैंने सुई से की, इसको ऐसे साफ़ तो आप भी कर लीजिए। इसको साफ़ करने के बाद दोस्तों आप लोग ईयरफोन लगा के म्यूज़िक ज़रूर सुनना, आपको बिल्कुल सिंपल सुनाई देगा पहले की तरह। दोस्तों आपको हमारा ये सस्ता जुगाड़ कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।